दोस्तों, आप तो पेंगुइन देखे होंगे टीवी पर। आज मैं आपको पेंगुइन के बारे में एक अनसुनी घटना बताऊंगा। जब लड़का पेंगुइन कोई लड़की पेंगुइन का इस प्यार में पड़ता है तो उस लड़का पेंगुइन क्या करता है, उस लड़की पेंगुइन यानी कि उसका गर्लफ्रेंड को इम्प्रेस करने के लिए समुंदर का जो बीच है उस बीच को खोजकर सबसे सुंदर पत्थर उसका गर्लफ्रेंड को वो गिफ्ट करता है। तो पेंगुइन का यह प्यार आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो पाने के लिए हमारे साथ जुड़े रहे। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना।